हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज हम लोग रूम में रह रह के बोर हो चुके हैं, तो अब जा रहे हैं पहाड़ों पे। तो गाइज अभी शाम के 6 बज रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं पहाड़ों पे कैंपिंग करने। तो गाइज देख सकते हैं इधर घूमने वालों की संख्या को। तो गाइज हम लोग लोकेशन पे पहुंचने से पहले एक बस्ती पड़ता है, वहीं पे पहुंचे हैं अभी। तो गाइज फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं लोकेशन पे और आज आए हैं हम लोग बाघमारा, जो जसपुर से लगभग 15 किलोमीटर दूर है। इधर का नज़ारा कुछ इस तरह से है। नीचे में पूरा गांव है, चारी डांड बोलते हैं वो। और इधर मेरे दोस्त लोग लकड़ी जुगाड़ कर रहे हैं। खाने में लाए हैं चिकन बनाने के लिए, तो उसी को पकाने के लिए लकड़ी का जुगाड़ कर रहे हैं। तो गाइस पहले तो टेंट सेटअप करते हैं। उसको भी लगा देते हैं। तो गाइस कैंपिंग टेंट रेडी हो चुका है। तो गाइस अभी चिकन बनाने के लिए हम लोग आग जला रहे हैं। आज का चिकन को पत्ती में टीप के पकाने वाला बनाएंगे। तो गाइस हमारा आग जल चुका है। अब चिकन को पकाने के लिए रेडी करते हैं। ये रेडी हो चुका है। अब इसको अंगरा में पकाएंगे। तो गाइस हम लोग इसको पकाने के लिए सिल्वर पेपर भी लेकर आएंगे, इसी में मोड़ के पकाएंगे। तो अच्छी तरह से सिल्वर पेपर में मोड़ते हैं। तो हो चुका है रेडी। अब इसको आग में पकाएंगे। इसको अब अंगरा में पकाते हैं, उसके बाद पकने तक छोड़ देते हैं। दिखा रहा है।
10-15 मिनट हो चुका है, अब इसको पलटते हैं। तो गाइस अपना चिकन पक चुका है, अब इसको निकालते हैं। इसमें करना है डायरेक्ट उठा के पत्ती को निकाल लेता हूँ पहले। देख सकते हैं गाइस चिकन पक के कैसा दिख रहा है। गाइस अपना चिकन को निकालना पड़ेगा, पत्ता भी पक गया है साथ में। अच्छा लगता है ये वाला भी, इसको तो मैं खाता था इसको। ये ऐसे पकाने से बहुत टेस्टी लगता है। ये वाला जले रहता है ना, ये अच्छा लगता है। मैं तो उसका पत्ती जल जाता है उसको भी खाता हूँ, अच्छा लगता है। पत्ती को? हाँ जले रहता है इसलिए वाला। तो देख सकते हैं कितना लजीज दिख रहा है चिकन। नरेंद्र तो पहली बार खाएगा और बजरंग भी पहली बार खाएगा। ऐसा मैं कभी खाया नहीं था, देखते हैं कितना स्वादिष्ट बना है। मैं तो डेली ही खा रहा था। ऐसे खाया था लेकिन पत्ता में पकाया हुआ खाया था। मैं बांस में पकाते हैं वैसे वाला खाया था। बांस का जो होता है ना बीच में गैप, उसी में डाल के वाला खाया हूँ पका के। खाए हो? वो भी अच्छा लगता है। तो गाइस जब खाना खाते हैं हम लोग, चावल तो घर से ही बना के लाए थे। वीडियो बन रहा है। तो बजरंग चिकन कैसा बना है? चिकन बहुत ही टेस्टी, मज़ा आ गया ना? तो गाइस चिकन बहुत टेस्टी बना है, आप भी इस तरह बना के खा सकते हो। लाजवाब। तो गाइस अभी रात के 10 बज चुका है, अब सोते हैं गाइस और आपको सुबह का नज़ारा दिखाते हैं यहाँ का। मेरे दोस्त लोग तो पहले ही घुस गए हैं। ये रहे, नींद आ गए लग रहा है। अभी आ रहे हो भाई। इसको खुला रखते हैं कि बाहर वाला? अच्छा सुबह देख, बाहर लोग वाला भी लोग करे, पानी वाले गिरेगा कर दो। मैं तो एक शुरू कर दिया। नींद लग रहा है गाइस। तो सोते हैं गाइस, कल सुबह मिलते हैं। गुड नाइट। गुड नाइट। गुड नाइट। बाय बाय। गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह हो गया है। यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह है।
आपको भी दिखाते हैं यहाँ का नज़ारा। इधर है झरना। तो गाइस आप लोगों को पास में जाके दिखाता हूँ झरना को। उधर नीचे साइड गिर रहा है पानी यहाँ का, और इधर का नज़ारा कुछ इस तरह से। नीचे साइड से और ही सुंदर दिखता है यहाँ का नज़ारा। यहाँ का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मैं इमेजिन नहीं किया था कि इतना सुंदर नज़ारा जसपुर में भी है। तो गैस ये जो नज़ारा यहाँ पर देख सकते हो, झरना की झरझर कल कल करती आवाज़ें, ऐसा लग रहा है मानो हमारा स्वागत कर रही है, या फिर किसी भी बाहर से आने वाले लोगों की। यहाँ बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। चिड़ियों की चहचहाहट उधर गूंज रही है, ऐसा लग रहा है वो भी स्वागत कर रही है। देखो इधर का नज़ारा कितना ही बेहतरीन है। तो गाइस अभी सुबह के 6:30 बज चुका है। अब निकलते हैं घर के लिए और इस सुंदर सा जगह को अलविदा कहते हैं। तो जल्दी जल्दी सामान सबको समेटते हैं, फिर निकलते हैं रूम के लिए।
तो गाइस आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करता हूँ। मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में नए जगह के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।